अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, मैं नेचुरोपैथ साइमा नाज हेल्थ केयर चैनल में आपको वेलकम करती हूँ। वैसे तो छींक आना सेहत की अलामत समझा जाता है, मगर ज़्यादा छींकें आना डस्ट एलर्जी या पॉलन एलर्जी या किसी ख़ास किस्म की एलर्जी की अलामत है। ज़्यादातर एलर्जी क्यों होती है, क्यों छींकें आ रही होती हैं? धूप में जाने से, गर्दो गुबार यानी डस्ट की वजह से, या पॉलन पार्टिकल कोई रश वाली जगह में, बारिश के मौसम में, बहार के मौसम में, या फिर आप एसी वाले कमरे में एकदम से जा रहे हैं तो छींकें आना शुरू हो जाती हैं। तो छींकें यानी स्नीजिंग, स्टर्नोटेशन, ये जो है वो नेज़ल इन्फेक्शन की वजह बन सकता है, यानी साइनोसाइटिस या साइनस प्रॉब्लम, साइनस इन्फेक्शन की वजह से बन सकता है। तो छींकों की वजह से और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, वो मैं आपको बताती हूँ कि छींकों में नाक में खुजली यानी इरिटेशन होगी, उसकी वजह से आपको बुखार रहेगा, ज़ुकाम रहेगा। जो ज़ुकाम और बुखार है उसकी वजह से आपके बाल या तो सफ़ेद होना शुरू हो जाएंगे या झड़ना शुरू हो जाएंगे। इसके अलावा आँखों में दर्द रहना शुरू हो जाता है, सर में दर्द रहना शुरू हो जाता है, हेयर फीवर होता है आपको। इसके अलावा जबड़े कमज़ोर, मसूड़े, दांतों में दर्द रहना शुरू हो जाता है। डॉक्टर के पास जाएंगे, वो आपको नेज़ल स्प्रे दे देंगे और बोल देंगे कि इसका कोई इलाज नहीं है। तो वो नेज़ल स्प्रे का भी आप थोड़ा सा यूज़ करके देख लें, कुछ अरसे तक तो आपको फ़र्क पड़ेगा, उसके बाद आप उसके भी आदी हो जाएंगे, तो वो इतना इफ़ेक्टिव नहीं है। अब क्या होम रेमेडी करनी चाहिए, क्या हर्बल ट्रीटमेंट है, उसके बारे में मैं आपको बता देती हूँ, जिससे फ़ायदा भी होगा इंशाल्लाह। क्या करना है, देसी घी का 1 या 2 कतरे आपने नाक में 1 महीने तक डालना है। तो इससे आपकी जो नाक में खुजली होती है, इरिटेशन होती है, वो ख़त्म होगी। इसके अलावा आपकी मेमोरी भी इन्हेंस होगी और जो बाल झड़ रहे हैं और बाल सफ़ेद हो रहे हैं उसमें भी फ़र्क पड़ेगा इंशाल्लाह। थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता पड़ेगा, पर पड़ेगा इंशाल्लाह। इसके अलावा क्या करना है कि अदरक का टुकड़ा ले लिया, 1 इंच लंबाई और चौड़ाई के हो, तो आपने उसको बारीक काट लेना है, ज़्यादा बारीक नहीं, बस छोटे टुकड़ों में काट लिया। 1.5 कप पानी में उसको पकने रख दिया, हल्की आंच पे पक रहा है। जब आधा कप रह जाए तो आपने दिन में 3 दफ़ा जो है आपने लेना है उस आधे कप को, और आपने करना है ये तकरीबन 1.5 हफ्ते तक। इंशाल्लाह इससे भी आपकी छींकों का मसला ख़त्म हो जाएगा। इसके अलावा क्या कर सकते हैं, मेथी दाना 1 टीस्पून 1 कप में पानी में पकने के लिए रख दिया। जब वो आधा रह जाएगा तो आपने घूंट करके 3 दफ़ा जो है वो आपने लेना है दिन में, सुबह दोपहर शाम। या इसके अलावा क्या कर सकते हैं, काली मिर्च आधा टेबल स्पून लिया और 1 कप पानी में, गर्म पानी में जो है ना वो डालकर उसको आपने ऐसे ही 2 टाइम लेना है या 3 टाइम लेना है दिन में। इंशाल्लाह इससे भी बहुत अच्छा फ़र्क पड़ेगा। सबसे अहम नुस्खा ये है कि आपने क्या करना है, अगर आपको बहुत पुरानी खांसी छींकें हैं और इसकी वजह से आपको जो है नाक में खुजली के साथ साथ और बहुत मसले चल रहे हैं, क्रॉनिक मसला बन चुका है ये, तो आपने क्या करना है, इसबगोल का जो छिलका होता है, इसबगोल आपने 1 टीस्पून लिया, उसमें 1 भर के चुटकी जो है आपने कलौंजी की डाल दी, और 1 असली शहद यानी प्योर हनी का चम्मच जो है वो 1 भर के डाल दिया, टीस्पून। आपने उसको मिक्स कर लेना अच्छी तरह। खाने से पहले दिन में 2 दफ़ा कर लें या फिर सुबह नहा मुँह कर लें। तो इंशाल्लाह आपने ये करना है, ये बहुत ही इफ़ेक्टिव नुस्खा है। इसका इंशाल्लाह 100% जो है वो आपको रिज़ल्ट मिल जाएगा। 1 महीना करना है आपने। अगर आप डायबिटीज़ के पेशेंट हैं, चीनी नहीं ले सकते, शुगर हनी नहीं ले सकते, तो आप बग़ैर हनी के ले लें। इसबगोल का छिलका लिया और कलौंजी ली, इंशाल्लाह इससे आपको बहुत फ़र्क पड़ेगा। इसके अलावा क्या एहतियाती तदाबीर और क्या ग़िज़ाएँ हमें लेनी चाहिए। एहतियात तो सबसे पहली बात मैं ये बताना चाहूँगी आपको कि अगर आपको छींक आ रही है, आपने नाक दबा के नहीं रोकना, कभी नहीं रोकना, क्योंकि ये जानलेवा भी हो सकता है। इसके अलावा अगर आपको छींकों में ज़ुकाम के साथ साथ खून आना शुरू हो गया है तो आपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाना है, ये क्योंकि बहुत आगे का मसला बन चुका है, कोई क्रॉनिक इन्फेक्शन हो चुका है, तो आपने डॉक्टर को दिखाना है।
और इसके अलावा जो वजह है जिसकी वजह से आपको एलर्जी हो रही है, यानी अगर डस्ट एलर्जी है तो घर में सफाई करें। इसके अलावा अगर आपको सेंट से एलर्जी है उससे दूर रहें, बारिश में बाहर निकलने से दूर रहें। अगर आपको पॉलन यानी बहार के मौसम से एलर्जी है तो ये जो मैंने आपको इस गोल वाला छिलके का जो नुस्खा बताया है वो आप उसके मौसम से, बाहर के मौसम से पहले ही स्टार्ट कर दें, 1 महीने तक करें। इंशाल्लाह आपका मौसम आसानी से आराम से गुजर जाएगा, कोई मसला नहीं होगा। इसके अलावा अपने खाने में कद्दू, शलजम, तुरई यानी तोरी और तरकारी वाली चीज़ें यानी शोरबे वाली चीज़ें आपने इस्तेमाल करनी है। इंशाल्लाह आपको ख़ुद फ़र्क आपको फ़ील होगा। इसके अलावा आपने ये एक्यूप्रेशर पॉइंट है, ये है फीवर के लिए भी है, इचिंग के लिए भी है, स्नीजिंग के लिए भी और हेडेक के लिए भी। तो ये पॉइंट आपने 1.5 मिनट तक दबाना है। इंशाल्लाह इससे भी आपको फ़र्क पड़ेगा। इसके अलावा कोई भी आपको क्वेश्चन करना हो मुझे कमेंट कर सकते हैं। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और प्लीज़ मेरी वीडियोज़ को शेयर करें। Thank you for watching. Allah Hafiz.